आज जब मैं बजिस को डाइट देने आया तो मैंने देखा बजिस के पट्टे काफी बड़े हो गए हैं। तो मैंने सोचा क्यों ना इन्हें आज अलग कर दिया जाए। फिर मैं सीधा आ गया कॉलोनी के अंदर और पहला पट्टा तो मैंने बड़ी आसानी से पकड़ लिया, दूसरा पट्टा भी बड़े आराम से पकड़ा गया, पर ये तो अंदर जाना ही नहीं चाहता। फिर काफी देर के बाद एक और पट्टा पकड़ा गया। फिर मैंने इस मटकी से बच्चे निकाले और इन्हें भी केज में छोड़ दिया, पर ये बच्चे मुझे अभी छोटे लगे तो मैंने इन्हें वापस से मटकी में डाल दिया। फिर मैंने थोड़ी बहुत प्रोग्रेस भी चेक कर ली और इस वाली फीमेल के बच्चे भी जल्दी बड़े होने वाले हैं।